अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इस वीडियो में जी टच टैबलेट है, इसको खोलेंगे और इसकी बैटरी जो है वो बूस्ट करेंगे। ये ऑन नहीं हो रही है। ये जी टच टैबलेट है 7 इंच की। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सब्सक्राइब करें टॉक टू यू प्रो यूट्यूब चैनल को, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल कर दें नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों ये देख लें, इसको मैं चार्ज में लगा लेता हूँ। ये चार्ज नहीं हो रही है और ना ये ऑन हो रही है। ये देखें, चार्जर को चेक कर लेते हैं दूसरे मोबाइल पे। चार्जर सही है, तो इसको खोलते हैं टैबलेट को। इसको दोस्तों पहले इसका ये कवर खोल लेते हैं ऊपर वाला। इसको थोड़ा सा पुश करेंगे ऊपर की तरफ और ऐसे इसको निकाल लेंगे। इसमें ये इधर हुक लगे हुए हैं, ठीक है। उसके बाद इधर स्क्रू हैं, 2 स्क्रू हैं, किस कॉर्नर पे है किस कॉर्नर पे है। तो इन स्क्रू को खोल लेते हैं। दोनों स्क्रू खोल लेंगे। अब इसको इधर से नाखून की मदद से भी खोल सकते हैं, ये देखें। और अगर नाखून से नहीं खुलती तो आप इस टूल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ऐसे हल्का हल्का इसको इधर से ऐसे खोल लेंगे दोनों साइड से। ज़्यादा डीप में नहीं जाना है क्योंकि ये डिस्प्ले टूटने का खतरा होता है। इसको कवर निकाल लेते हैं। ये इसके वॉल्यूम बटन है, ये भी साइड में कर लेते हैं। अब देखते हैं इसको। इसमें ज़्यादातर मसला जो होता है वो बैटरी का ही होता है। तो इसकी बैटरी जो है वो चेक कर लेते हैं, इसका वोल्टेज। मल्टीमीटर को डीसी पे रखेंगे, इधर डीसी पे। उसके बाद अभी इसको देखते हैं। ये 4.1 वोल्टेज बता रहा है इधर, लेकिन ऑन नहीं हो रहा। तो अभी ट्राई करते हैं इसको। इसका कैमरा है, ये इसकी चार्जिंग पोर्ट है। इसका पावर बटन है, इसको चेक कर लेते हैं दबा के। ऑन नहीं हो रहा है। साथ में इधर रीसेट का बटन दिया हुआ है, इसको प्रेस कर लेते हैं। इससे भी ऑन नहीं हो रहा है। तो अभी इसका जो ऑप्शन है, ये बैटरी की वायरें जो है ये डिसऑर्डर करके इसको थोड़ा चार्ज करेंगे, बूस्ट करेंगे बूस्टर के साथ। चार्ज को डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। ये दोस्तों इसको इस सप्लाई के ज़रिए हमने बूस्ट कर दिया बैटरी को। अब चेक कर लेते हैं इसको। अब दोस्तों इसके रिबन जो है डिस्प्ले की, ये देखें, ये भी एक बार खोल के इसको भी अच्छी तरह चेक कर लेते हैं। इसको ऐसे खोल के अच्छी तरह इसको पुश करके दोबारा इसको क्लोज कर देते हैं और टच की भी इसी तरह कर लेते हैं।
इसको भी दोबारा लगा के ऐसा बंद कर लेते हैं। अब देखते हैं इसको कि ये ऑन हो रही या नहीं। बटन दबाते हैं इधर पावर का। ये देख लें दोस्तों, ये ऑन हो चुकी है। ये देख सकते हैं दोस्तों, इसमें ही बैटरी का मसला था और साथ में ये जो डिस्प्ले की रिबन है ये भी लूज थी। तो दोस्तों इसी तरीके से आप इसको बआसानी फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियो के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल कर दें। आज की वीडियो में इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।